रुक गया सी ते गाजी हुण उन्होंने धक्का लगाएगा। पट पट गाजी लगा मगर ये नहीं हलदा पिछे नू भाई। हाँ जी वीरो, पिछे नू खिंचण की तैयारी हो रही है। हुण एक बार पिछे खिंचणगे। ट्रैक्टर अगे खाले च वड़दा, जे मोड़ कटदा आ ते जोर टुटदा इहदा। एक व्हील नाल टर्न नहीं लैंदा। गन्ना ज़्यादा है, थले बारिश पई है, वेखो पानी खालियां च भी खड़ा, हले वाढ च भी खड़ा है। तो इस गल्लों इहनूं हुण थोड़ा जिहा पिछे खिंचणगे ताकि इहदी ब्रेक ना लाउणी पवे, इसदा जोर टुटे ना, सीधा गांह लैके निकल आवे। दूसरी ट्राई जी। ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਸੀ ਲੱਗੂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਇਤਨਾ ਚੌਂ ਚੌਂ ਕੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੱਜਿਆ ਜਿੰਨਾ ਦੀ ਧੜਮ ਧੜਮ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਸਾਰਾ।
ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ ਜੀ ਹੁਣ 2 ਗਾ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ 1 ਸੀਗਾ, ਉਹਦਾ ਰੈਡੀਏਟਰ ਲੀਕ ਕਰ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਲੱਗ ਗਿਆ 2। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਕੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। ट्रैक्टर पिछों लथ गया जी, वट पै गया सी, ट्रैक्टर आपस में वज गए विच, ते तां करके एक ने रोक लिया, इधरों मोड़ भी सीधा हो गया ट्रेले का। हुण बैक ते इक्को ट्रैक्टर दोबारा फिर लाया। एक कोलों तो हिलिया ही नहीं बई, एक कोलों नहीं हिलिया।